अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका एक बार फिर खैर मकदम है। स्वागत है आपके अपने ही चैनल वसीम राजा जयपुर में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे खांसी के बेशुमार नुस्खों के बारे में। खांसी के ऐसे लाजवाब नुस्खे मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि दोस्तों खांसी एक ऐसी चीज है कि पथ्य अपथ्य का पालन नहीं करने पर किसी को भी खांसी हो सकती है। कई बार चिकनी चीजें, मूंगफली या फिर मीठी चीजें खाने के बाद में हाथों हाथ पानी पीने से भी खांसी हो जाती है। इसके अलावा जो लोग नशे का इस्तेमाल करते हैं, नशे वाली चीजें, तंबाकू, बीड़ी, सिगरेट, ये इनका इस्तेमाल करते हैं, उन्हें भी अक्सर खांसी की शिकायत रहती है और उन्हें तो अक्सर रहती है। इसके अलावा और भी कई कारण हैं, मैं कारणों में नहीं जाता। मैं यहाँ पर सिर्फ खांसी के आपको कुछ ऐसे फार्मूले बता देता हूँ जो कि जिनसे कि आप खांसी का आसानी के साथ इलाज कर सके। सूखी खांसी हो, गीली हो, तर हो, हर तरह की खांसी के लिए मैं आपको कुछ नुस्खे बता रहा हूँ जो कि हमारी रोजमर्रा की जिंदगी में काम में आएंगे और हमारे रसोई में वो चीजें मिल जाएंगी बड़ी आसानी के साथ में। आपको पता है कि मैं बहुत आसान सी चीजें आपको बताता हूँ जो कि हर इंसान की पहुंच में हो। तुलसी के पत्ते खांसी के लिए बहुत मुफीद हैं। तुलसी और अड़ूसा, इन दोनों का अगर रस मिला के आप चाटते हैं या पीते हैं तो ये भी खांसी के लिए बहुत अच्छे हैं। अदरक का रस और शहद मिलाकर आप 1 चम्मच लेंगे तो उससे भी खांसी मिटती है। इसके अलावा आप अदरक के छोटे छोटे टुकड़े कर लीजिए और उस पर सेंधा नमक डाल के उनको सेक लीजिए और एक एक टुकड़ा मुंह में रख के चूसिए, इससे भी खांसी मिटती है। खोपरा भी खांसी के लिए बहुत मुफीद है। आप खोपरे का दूध लें, उससे कफ वाली खांसी भी मिटती है और जो टीबी के मरीज हैं उनके लिए भी बहुत फायदेमंद है और ये बहुत जिस्म को ताकत देने वाली चीज भी है। खोपरे का दूध कैसे निकालें? खोपरे को आप कूट लें, थोड़ा सा पानी डाल के फिर इसको छान लें। अब ये जो दूध निकलेगा है बिल्कुल ये सेम दूध की तरह होता है, इसका स्वाद भी दूध की तरह होता है, लेकिन ये बहुत ही फायदेमंद होता है कफ वाली खांसी के लिए और इससे इंसान को कफ की शिकायत भी मिटती है, सांस की शिकायत भी मिटती है और इससे ताकत भी मिलती है। पाव दूध कितना लेना है आपको? आधा पाव या पाव भर दूध आप इसका इस्तेमाल करें। दिन में 2-3 बार में इसका इस्तेमाल करें। ज्यादा इस्तेमाल करेंगे तो इससे आपको दस्त भी लग सकते हैं। खांसी भी कई तरह की होती है। एक होती है जुकाम की खांसी, एक होती है कफ वाली, एक होती है कुत्ता खांसी। तो कुत्ता खांसी और जुकाम के खांसी के लिए आपको मकई की राख, मक्का जिसे बोलते हैं, उसकी राख 2 से 3 रत्ती आप दिन में 2 से 3 बार लें। इससे जुकाम की और कुत्ता खांसी मिटती है। खांसी के लिए आंवला और शहद का इस्तेमाल भी काफी फायदेमंद होता है। आंवला और शहद पे मैं पहले भी एक वीडियो बना चुका हूँ। आंवला शहद दिल दिमाग के लिए भी बहुत फायदेमंद है। दमे के लिए बहुत अच्छा है। जिन्हें दमे के दौरे पड़ते हैं उनके लिए थोड़ा सा 1 चम्मच आंवला यानी 10 ग्राम आंवले का रस और 10 ग्राम आप शहद मिला के इस्तेमाल करें सुबह सुबह, तो इससे भी हर तरह की खांसी भी मिटती है, सांस का रोग भी खत्म होता है और दिल दिमाग को ताकत भी मिलती है। इसके अलावा एक नुस्खा और है जो कि जिसकी चटनी बनाई जाती है, उसमें वो नुस्खा इस तरह है कि आप काली मिर्च ले लें, बराबर की काली मिर्च, मुलेठी, मुनक्का और बादाम, ये चारों चीजों को आप बिल्कुल इन चारों चीजों को बिल्कुल आप पीस लें और शहद मिला लें इसमें, और शहद मिलाकर ये आपका एक तरह से माजून हो जाएगा। आप इसको भी दिन में 2 से 3 बार आधा से 1 ग्राम इस्तेमाल करें। जिन्हें ज्यादा खांसी है वो 2 ग्राम तक इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी 2 से 3 बार अगर आप दिन में इसे इस्तेमाल करेंगे तो हर तरह की खांसी इससे भी मिटती है और ये बहुत ही लाजवाब और कारगर नुस्खा है। सेंधा नमक का इस्तेमाल भी खांसी के लिए बहुत मुफीद है। आप 2 ग्राम सेंधा नमक को शहद में मिलाकर पहले दिन इस्तेमाल करें, फिर दूसरे दिन आधा ग्राम बढ़ाते जाएं। इस तरह आप 6 ग्राम तक आप इसको कर लें और कुछ ही दिनों में आप देखेंगे कि आपकी खांसी भी मिटेगी और साथ में सांस की जिन्हें प्रॉब्लम है वो भी दूर हो जाएगी। वाली बात यह है कि इसके ऊपर आप पानी नहीं पिए। अगर आपको पानी की तलब लगती है बहुत ज्यादा तो आप गुनगुना पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक नुस्खा और है, मिश्री आप 8 तोला, वंश लोशन आप 4 तोला, पीपल 2 तोला, इलायची 1 तोला और दालचीनी आधा तोला, इनका चूरन बना लें और इसमें शहद मिलाकर रोजाना आप इसका इस्तेमाल करें
आप इनमें शहद मिलाकर 2 से 3 ग्राम रोजाना इस्तेमाल करें। इसके इस्तेमाल से खांसी भी दूर होती है, सांस का रोग भी दूर होता है और पेट का हाजमा भी दुरुस्त होता है। तो दोस्तों ये कुछ नुस्खे थे। नुस्खे तो बेशुमार हैं, लेकिन मैंने आपको वही नुस्खे बताए हैं जो कि हमारे घर में आसानी से उपलब्ध हों। दोस्तों मैंने वही नुस्खे बताए हैं जो कि हमें आसपास बड़ी आसानी के साथ मिलते हों, और या तो हमारी रसोई में मिल जाएंगे, नहीं तो आप किसी भी अत्तार से या पंसारी से ये चीज़ें लाके और अपना इलाज खुद कर सकते हैं। आपको किसी डॉक्टर की, हकीम की, वैद्य की ज़रूरत नहीं है। ये खांसी के बेशुमार ऐसे नुस्खे हैं, ये जो नुस्खे हैं बहुत ही कारगर हैं। हर इंसान इसका इस्तेमाल कर सकता है और इससे फ़ायदा उठा सकता है। तो दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।